অনুষ্ঠানের উদ্দেশ্য হাস্যরসৰ যোগানহে। অনুষ্ঠানত উপস্থাপিত বিষয়বস্তু বা চরিত্রের লগত কারোবার সাদৃশ্য মাত্র এক কাকতলীয়া সংযোগহে। নাই ভাল বনাইছা দে, মই মই তহঁতিক ধন্যবাদ দিওঁ। মই যদি সময় নাপালো ন, মই নামঘৰটো চোৱাৰ প্ৰদৰ্শনীটো চোৱাৰ মোৰ সৌভাগ্য নহ'ল। গতিকে দিৱসটো আমাৰ লাচিত দিৱস শেষ হোৱাৰ পিছত মই ভাবিলোঁ অকণমান তহঁতিও কলি, খুব ভাল হৈছে দে। তো আজি তোমালোক দুজনক স্পেচিয়েলি মাতি আনিছোঁ যে মই নামঘৰটো চাওঁ। তো মই মই ভাবোঁ খুব সুন্দৰভাৱে নামঘৰটো আপোনালোকে কৰিছে আৰু লাচিত দিৱসৰ এইটো এক খুব সুন্দৰ মুহূৰ্ত, মোৰ কাৰণে গৌৰৱ, অসমবাসীৰ কাৰণে গৌৰৱ। তো কোনে এইটো ডিজাইন কামখিনি মই কৰিছোঁ, গোটেই কামখিনি ছাৰ মই কৰিছোঁ, দুদিনৰ ভিতৰত ছাৰ কৰিছোঁ। আৰু কেৱল ছাৰ আপোনাৰ সন্মানটো গোটেই ভাৰতবৰ্ষতে বিয়পি পৰক বুলি মই গোটেই মানুহক এৰেঞ্জ কৰি মেলি আনি ইহঁতকো লগাই দিছোঁ ছাৰ। দুদিনৰ ভিতৰত ছাৰ দিনে ৰাতিয়ে কৰি মই বনাইছোঁ দেই। নাই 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 বাবা বাবা, ভাল কৰিছে, ঠিক আছে ঠিক আছে। যোনে নাই যিসকল ব্যক্তি ইয়াতে জড়িত আছে মই অসমত গৈ তেওঁলোকক মই কি পুৰস্কাৰ দিব লাগে দিম। তো মুঠতে বাবাহঁতে ভাল কৰিছে। যাওক, আজি এই নামঘৰটো আমি লাচিত দিৱসত দেখালো, এই নামঘৰটো আৰু পেলনি যাব নালাগে। তো এই ঘৰটোৰ আপুনি ব্যৱস্থা কৰক আৰু ইয়াতে চাওক যিমানখিনি আমাৰ আমাৰ যিমানখিনি কালচাৰেল পৰম্পৰাগত বস্তু আছে এটাও বস্তু যাতে পেলনি নাযায় তাৰ কাৰণে আপোনালোকে চকু ৰাখিব। মই এটা আইডিয়া ভাবি আছোঁ, মই ভাবোঁ এই নামঘৰটোক আমি এক জেগাত প্ৰতিষ্ঠা কৰিলে আমাৰ কামটো ভাল হ'ব। মই ভাবোঁ যদি পাৰোঁ চাহ ডাঙৰীয়াৰ ঘৰৰ আগত এই নামঘৰটো লগাই দিলে কেনেকৈ হ'ব। ভাবোঁ তো মোদী ডাঙৰীয়া হওক বা চাহ ডাঙৰীয়া হওক, এই নামঘৰটো আমি আৰু ইয়াতে পেলনীয়া অৱস্থাত নাচাওঁ, আমি তেওঁ এই নামঘৰটো আমি উপহাৰ দিম। কিন্তু মই ভাবোঁ অসমৰ ফালৰ পৰা আমি লাচিত দিৱসৰ এক উপহাৰ হিচাপে এই নামঘৰটো লাগিলে আমি আৰু দুই তিনিটা বনাই দিম, হয় নহয়? তোমাৰ ৰেডি আছে না? গোটেই প্ৰথমতে মই ঠিক কৰি লওঁ যে চাহ ডাঙৰীয়াৰ তাতে দিওঁ নে মোদী ডাঙৰীয়াৰ তাতে দিওঁ। তো এই নামঘৰটো কমপ্লিট যি ধৰণে আছে ছেম ছেটআপত তোমালোকে উঠাই দিয়া। বাগানৰ পৰিৱেশটো অকণমান চাব নেকি? বাগানৰ পৰিৱেশ বাগানো ইয়াতে কৰিছে। আপুনি অহা নাই কাৰণে আমি জুমুনতা নচা সেই ছোৱালীকেইজনীকো যাবলৈ দিয়া নাই। ঠিক, ভাল কৰিছে, ব্যৱস্থা কৰি দিছো ছাৰ, যি খৰচ হৈছে হৈছে ছাৰ। দেখাই দিয়ক, ঐ অকণমান ধৰি ওলাই দেচোন ছাৰ ছাৰ। খুব সুন্দৰ, খুব খুব ধুনীয়া। মাননি চাননি অলপ ধৰি দিব লাগিব দে। মই ভাবো আমি একদম সাকসেস না। ঠিক আছে ঠিক আছে, আৰু কিবা আছে? তাঁতৰ খাল না, মই গোটেই চাম। আৰু চাওক মোৰ চোৱাৰ উদ্দেশ্য হৈছে এইবিলাক বস্তু এটাও পেলনি যাব নালাগে। চব বলক কত আছে মই চাই লওঁ। আমি শিপিনী লৈ আহিছোঁ ছাৰ, তাঁতৰ শালখন এইখনেই ছাৰ। খুব একদম সুন্দৰ হৈছে না, আমাৰ একদম জিয়া যিবিলাক থলুৱা বস্তু এই গোটেই বস্তু ইয়াতে আমি এইটো লাচিত দিৱসত কৰাটো না ভাল হৈছে ছাৰ। ভাঙিবলৈ দিয়া নাই ছাৰ, যিহেতু আপুনি পোৱাহি নাই, গতিকে খুব কষ্টৰে তেওঁলোককো যাবলৈ দিয়া নাই, শিপিনী কেইজনকো যাবলৈ দিয়া নাই, ৰাখি থৈ দিছে ছাৰ আপুনি চাবৰ কাৰণে। ঠিক ঠিক ঠিক, মই বনাইছোঁ। তই বনাইছ না, ভাল ল'ৰা। তো আমাৰ অসমৰ যিবিলাক এনেধৰণৰ থলুৱা আমাৰ সাংস্কৃতিক বস্তু আছে, তো আমি লাচিত দিৱসৰ জৰিয়তে গোটেইখিনি আমি দেখাই দিছোঁ না। কিন্তু চাওক এই এই বস্তুবিলাক যাতে পেলনি যাব নালাগে হা। তো এই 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 বস্তুখিনি এক মিনিট বাবা, তই ৰ, আমি অলপ অকণমান ৰ, আজি মই
তো একদিন গোটেই বাইতে দি আছো না তো ইলেকশনে সিলেকশনে গোটেই বাইতে করে আছো সো আজি আর এইবিলাক বাবাহত ইমান নাকামুরিবি মই অলপ বস্তু খিনি সাবতে মই সময় পোৱা নাই বাবা এইখিনি স্যার সমাজ মে নেই আর হাম স্যার থোড়া থোড়া রোক যাও হাম উসকো উসসে কুছ বাতে করকে তোমারে সাথ বাত করেঙ্গে না তো মই ভাবো এই তাঁতর খালখনের আমার মাহাত্মটো আমি ভাবো এই তাঁতর খালখনের জড়িয়তে মই ভাবো এক আমি উদাহরণ সৃষ্টি করব লাগে যে মই ভাবো শাহ ডাঙরিয়া আর মোদী ডাঙরিয়াক আমি এই তাঁতর খালখনক এটা এটা চোলা প্রতি মাহে আমি গিফট দিব পারিম যেখানে বোয়া হয়েছিল তার খালত উসকো ভি থাম বোল রে হে ইয়ে যো তাঁত কা খাল হে না ও তাঁতর খাল মে হাম মোদীজি কো অর অমিত শাহ কো হাম হর মহিনে এক এক চোলা উসমে করেঙ্গে প্রিপেয়ার করেঙ্গে উসকে বাদ হাম গিফট দেঙ্গে হ্যাঁ ওয়াহাঁ পে বুনতে হে और ये तात्काल हम हमारा सेक्रेटेरियट के सम्मुख में ले जाएंगे सर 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 हम पब्लिक टीवी से आए इधर आ जाओ थोड़ा आगे आओ सर पब्लिक टीवी से आए हैं कुछ आपसे सवाल नेशनल टीवी ना हाँ ठीक ठीक है बोलो सवाल है हाँ। आपसे थोड़ा टाइम लेंगे सर ठीक है ठीक है ठीक है रेडी हाँ जी मेरे साथ है असम के सीएम मामा मामा हमारे साथ है जुड़ गया है हम लोगों के साथ सिर्फ पब्लिक टीवी पर मामा एक्सक्लूसिव है कुछ सवाल है जो हम मामा से डायरेक्ट पूछेंगे देखो जल्दी से पूछो हाँ जी हाँ जल्दी पूछने के लिए बोला है हम सीधे सवाल की ओर चलते हैं मामा आजकल आप छाए हुए हैं 700 साल का जन्म जयंती लासित को लेकर वो 700 साल में जो नहीं हो सका वो आपने कर दिखाया तो देखो हमारा जो ये लासित को दिखाने का जो सिलसिला है अभी से शुरू हो रहा है कभी खत्म नहीं होगा आपने जो ये पंथा लिया है वो मतलब राजनीति के कारण या खुद मतलब असमवासी के लिए देखो भाई देखो तुम लोग इधर आ जाते हो कुछ प्रश्न पूछते हो तुम्हारा काम खत्म हो गया लेकिन जो हम बयानबाजी करते हैं ना उसमें हमको बहुत दिक्कत होता है तो देखो ये यहाँ पे राजनीति का गोंद तुम्हें कहाँ से मिला तो लासित जी हमारे एक बड़ा हिंदू वीर है तो उस वीर को हमने एक ऐसा सम्मान दिया है कि जो शिवाजी के बराबर एक सम्मान मिलना चाहिए था लेकिन 70 वर्षों तक ये सम्मान नहीं मिला आज हमने दिया तो यहाँ पे ना देखो तो आप लोगों में राजनीति कहाँ पे दिखाई देता है मैं ये बात समझ नहीं आता है मतलब ये तो असम में भी मतलब हो सकता था लेकिन आपने दिल्ली में ही क्यों किया हम दिल्ली में कर दिया है इससे कौन सा ऐसा इतना बड़ा गुनाह कर दिया कि तुम लोगों ने आज मुझे क्वेश्चन पूछा है कि यहाँ पे राजनीति हुआ है तो ये सब ठीक नहीं है देखो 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 ये मतलब देखो केजरीवाल को दिखाने के लिए आपने कुछ ऐसा अरे बाबा वो तो चीज ही नहीं है तो उसको कुछ दिखने वाला वो चीज नहीं है तो हम जो बोलते हैं वो सुनो वो टीवी में दिखाओ तो वो खुजली वाला क्या बोल रहे हैं हमें भी पता नहीं तुम्हें भी पता नहीं तो उसके बारे में अभी इतना चर्चा जरूरी नहीं है उसके मैं तो उस दिन बोल दिया ना उसके बारे में मैं एक शब्द भी नहीं बोला इलेक्शन लेकिन सर आपको अभी जो गुजरात में इलेक्शन होगा वहां में आपको कुछ ज्यादा ही मतलब कुछ दायित्व दिया हुआ है तो अभी केजरीवाल जी भी बोल रहे हैं कि वहां पे आप झाड़ू आएगा आपका क्या ख्याल है देखो इस बार देखो, आप... देखो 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 अभी तो झाड़ू की बहुत जरूरत है ना तो हमने यहाँ पे लासित दिवस मनाया है उसमें जो जाबर ताबर या ये है ना ये सब झाड़ू से वो साफ करने का काम देंगे देखो तो वो लोग उसका जो सिंबल है वो सिंबल ही बताता है कि वो लोग कौन सा कैटेगरी में है तो देखो ये सब मुझे मत पूछो उसको पूछो जो नहीं सर आपने तो ये तो बेइज्जत की बात बोल दी मतलब वो झाड़ू पोछा मतलब आप लोग कचरा फेंकेंगे वो लोग झाड़ू पोछा करेंगे ये तो ये इसके बारे में मैं कुछ नहीं बोलूंगा
लेकिन ये बोलूंगा कि हम उसके बारे में इलेक्शन में एक भी शब्द नहीं बोला है सर, तो वो कोई फैक्टर ही नहीं है ना हमारा सर, यहाँ सर, गुजरात का इलेक्शन का दायित्व आपको दिया हुआ है, आपको लगता है आप कुछ कर सकेंगे? मतलब वो तो गुजरात मॉडल के बाद आप लोग बोलते रहते हैं, आसाम का मॉडल भी आप गुजरात में दिखाएंगे क्या? ना ना, देखो आसाम का मॉडल आसाम में रहने दो, वो गुजरात में सिर्फ मोदी जी का मॉडल चलेगा। देखो इसमें एक सवाल, मोदी जी या शाह जी का? ना देखो, ये आप लोग ये कंट्रोवर्सी मत क्रिएट कीजिए, हमारे लिए दोनों एक एक महान दिग्गज लोग है जिसको हम गुरु मानते हैं, तो उसमें डिवाइड एंड पॉलिसी मत कीजिए। आप लोग न्यूज करिए ये सब नहीं नहीं, सभी बोलते हैं आप तो मोदी जी को गुरु मानते ही है, लेकिन शाह जी को आप महागुरु मानते हैं, ऐसा बोलते हैं लोग। देखो गुरु गुरु होता है, उसमें महागुरु छोटा गुरु ये सब नहीं अच्छा नहीं लगते है ना, तो ऐसा प्रश्न मत पूछिए, ठीक है? सर लास्ट सवाल, सर आप तो असम के सीएम है, अभी लग रहा है कि आप केंद्र में भी कुछ मतलब जमाना चाहते हैं। अरे भाई देखो, उससे तुम्हें क्या तकलीफ है? मैं देखो आसाम में कोई कोई बोलते हैं कि वो अमुक होगा तमुक होगा, लेकिन आप लोगों को ये क्या खुजली हो गया है कि हम दो दिन इलेक्शन में हमको बुलाया, हमने भाषण दिया तो कोई अच्छा बोला कोई बुरा बोला ये सब बोले, और यहाँ पे आप लोग पॉलिटिक्स के नेशनल पॉलिटिक्स में मुझे यूं ही घुसा रहे हो। नहीं सर, आप जो बोलते हैं वो गजब बोलते हैं, सभी बोलते हैं गजब बोलते हैं, आप लोग हाथ थप थपाओ ना। ये देखो देखो देखो, हमने सब वो आप लोगों को बारे में हमको पूरा मालूम है ना, आप लोग किस एंगल से कहां बात को ले जाते हो, तो ऐसा कुछ नहीं है, हमको बुलाया है, हमने जो मेरा कर्म है वो कर रहा है, ठीक है? तो दिल्ली में भी साफ करने का इरादा है आपको? ना देखो दिल्ली तो वही साफ हो रहा है, अभी एक एक कर जेल में जा रहा है, वो चिंता मत करो, इस बार दिल्ली में मैं आऊंगा और ये सरकार हमारा। सर लास्ट सवाल, लाभ जिहाद के बारे में आपने कुछ बोला था, लाभ जिहाद असम में खत्म हो जाएगा वो सिलसिला आप असम में? देखो मैं देखो जो ये चल रहा है लाभ जिहाद के नाम पे, मैं बोलता हूँ मैं ऐसा कानून लागू करूंगा तो असम तो छोड़ो, पूरा भारत वर्ष में जिहाद तो खत्म होगा ही, साथ ब साथ लाभ भी खत्म होगा। प्रॉब्लम होता है लाभ और जिहाद, दो शब्द है ना, तो जब जिहाद खत्म कर देंगे हम लाभ भी खत्म कर देंगे, जिहाद तो खत्म हो जाएगा ना, तो लाभ भी खत्म कर देंगे। नहीं वो तो सही बात है, ऐसा ना सुनो, कम्युनिटी को आप लोगों ने कम्युनिटी छोड़ो ना, हम बोल रहे हैं जिहाद खत्म हो जाएगा, लाभ भी नहीं रहेगा, वो असम से शुरू होगा, असम से बोलो कन्याकुमारी से बोलो, ये सिलसिला अभी जारी हो रहा है, तो हमारा मोदी जी के सरकार में सब कुछ होगा, ये सब हमको जैसा करना है ऐसा करूंगा, इतना तर पाऊंगा ये जिहाद वालों को, वो लोग सरेंडर कर देंगे, ठीक है? तो ठीक है सर, आपको बहुत बहुत धन्यवाद, ये था असम के सीएम मामा।
अरे भले बाल फुटबॉल इतना वर्ल्ड डे ना रख सिनी पापा यस आई तो इतनी खेला मौसला क्रिकेट खेले खेलो क्रिकेट बाद दे क्रिकेट में कुनो लाभ ना है कुनो गारंटी ना है भविष्य ना है जहाँ जे फुटबॉल ढाई फुटबॉल दादा मैं बनाई दी की अरे प्लेयर बनाई दी प्लेयर तो क्या इसलिए मैं क्रिकेट तो ये क्रिकेट तू देखी ले कम पर तू काम ना है फुटबॉल ना ही हो ही जा बनाई दी अरे तो ओ ताशपान आलो कैरम ये तो ऐसे झपात किंतु मैं तो ऐसे बनाई दी जहाँ जे ये काम कोई बनाई को जहाँ जे वहाँ तक मैं प्रैक्टिस करा ইতিমধ্যে আর্জেন্টিনার পৰা ফোন কৰিছে মোলে ওই ডাঙৰ মানুহ আর্জেন্টিনার পৰা ফোন কৰিছে যে এটা টিম ম্যানেজ কৰিব লাগে ইহঁতৰ প্লেয়াৰ বোলে মেছিক উলিয়াই দিব আৰু লগতে চাৰি পাঁচটা যাব তহঁতক মই এনেকুৱাই ট্ৰেইন কৰিম আর্জেন্টিনাৰ অহা ৱৰ্ল্ড কাপত আর্জেন্টিনাৰ হৈ তহঁতি খেলিব লাগিব পাৰিম মেছি জেগাত মই যাম তহঁতে বল মাৰিবি yes sir গোল কিপাৰ এটা আজি সাম ঠিক আছে এই সাপোর্ট ফোন নাইব এই গোল কিপাৰ হবলৈ আৰ্জেন্টিনা হেৰি হবলৈ ষ্ট্ৰং হ'ব লাগিব ঠিক আছে এই এইটো ভয়টো বহুত আমাৰ এইটো মই খুব ভয় লাগিম চাই আই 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 ৰ ৰ ৰ yes sir মই বল মাৰিম মই কষ্ট তই কৰ হম যা তই পুষ্ট যা আৰু তই মাৰিবি বল বল পষ্টৰ নিচা মই চা খুব হৈয়ে মাৰিম ঠিক আছে বল মাৰিবি খুব হৈ মাৰ ভাগে মাৰিবি ঐ লাহেকে ও
এইফালে যাব পাৰে এইফালে যাব পাৰে